जैसे पेड़ पुराने पत्ते गिराकर नए उगाता है, वैसे ही स्किन पुरानी लेयर हटा के नई बनाती है। ह्यूमन स्किन 28 से 45 दिन में कम्प्लीटली रिप्लेस हो जाती है। ओल्ड स्किन सेल धीरे धीरे शेड होते हैं और नीचे से नए सेल्स ऊपर आते हैं। इसीलिए टैनिंग चेंज होती है, ग्लो चेंज होता है और स्किन टाइम के साथ डिफरेंट फील होती है। पर इम्पोर्टेंट बात यह है कि नई स्किन उसी एनवायरनमेंट में बनती है जो आप उसकी बॉडी को देते हो। आप हर महीने नई स्किन बना रहे हो, बस सवाल ये है कि वो बेटर है या वर्स। और आपको भी अगर स्किन इश्यू है तो प्लीज मैसेज करो ना, मैं हूँ। आई एम डॉक्टर मीरा। यू आर एट द राइट टाइम एट द राइट प्लेस।